हेलो, वेलकम टू अनीता's किचन। आज मैं बहुत ही यूनिक, बहुत आसान सी रेसिपी लेके आई हूँ। खीर तो आपने बहुत तरीके की खाई होगी, लेकिन आज खाइए मटर की खीर। जी हाँ, आपको अपने कानों पे विश्वास नहीं हो रहा। ये देखिए, हम बना के दिखाते हैं आपको। ये मैंने मटर ली है, जिसको मैंने बॉईल करके अच्छे से पीस लिया। थोड़ा सा पानी डाल के आप पीस लीजिएगा अगर आपको नहीं पीसती। और ये उतनी ही मात्रा में मैंने चीनी ली है। ये इलायची पाउडर है। इलायची पाउडर ना हो तो आप 3-4 इलायची भी कूट के डाल सकते हैं। ये मैंने 300 ml दूध लिया है जो उबल रहा है। उबलते ही हम इसमें ये मटर का पेस्ट डाल देंगे और बहुत ही अच्छा इसका कलर आता है और बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। बिल्कुल जिस तरीके की रबड़ी होती है वैसे ही टेस्ट आपको खाने में मिलेगा इसका। चलिए इसको हम पकाते हैं जब तक कि ये गाढ़ी ना हो जाए। बहुत अच्छे से सिम करके हम पका रहे हैं इसको। और इसको पकने में अभी 15 से 20 मिनट तो लगेंगे ही। देखते हैं, जब तक दूध गाढ़ा नहीं होता हम इसको पकाते रहेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया। ये देखिए, देखिए 15 से 20 मिनट हो गए हैं, ये गाढ़ी होने लगी है। देखिए कितना अच्छा कलर आया। और ये मलाई जो है साइड में अगर जमती है तो उसको निकाल दीजिए, बीच में डाल दो इसको दूध में। बहुत अच्छी गाढ़ी जमेगी ये। और ये मैं चीनी अभी आधी डाल रही हूँ, फिर मैं चख के देखूँगी कि इसमें कितनी ज़रूरत है। ये आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आप मीठा पसंद करते हैं। अभी इसको मैं 5 से 10 मिनट और पकाऊंगी, क्योंकि चीनी डालने के बाद ये थोड़ी और पतली हो जाएगी। देखिए 10 मिनट हो गए हैं, ये अच्छे से गाढ़ी हो गई है। ठंडे होने के बाद ये अभी और गाढ़ी होगी। गैस को करते हैं ऑफ और इसको करते हैं सर्व। देखिए मटर की खीर बनके तैयार है। आप इसको ठंडी करके खाइए या गर्म ही खाइए, आपकी जैसे मर्जी आए वैसे खाइए। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी है। और आप चाहो तो इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, बट यकीन मानिए इसमें ड्राई फ्रूट की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये वैसे ही बहुत टेस्टी, बिल्कुल रबड़ी वाला इसमें टेस्ट आएगा। और जिसने जो मेरा चैनल पहली बार देख रहा है वो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और इसको एक बार मैं फिर रिक्वेस्ट कर रही हूँ, इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। बिल्कुल यूनिक और बहुत इजी रेसिपी है। इसमें लम्स भी नहीं पड़ते अगर आप सिम करके भी छोड़ दोगे। और देखिए मैंने इतनी चीनी बचा ली है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं चीनी। और मिलते हैं फिर हम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।